अस्सलाम वालेकुम जी। ये देखें सैलाब की तबाहकारियाँ। सैलाब ने छोड़ा नहीं बच्चों को भी। सैलाब ने नहीं देखा बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, कौन है कौन नहीं है। सैलाब ने सारा निज़ाम धर्म-भरम करके रख दिया है। ये देखें जी, एक फैमिली है, एक वालिदा है, साथ में उसका बच्चा है। ये डूब रहे थे और अपनी मदद आपके तहत गाँव वालों ने बचाया है। ये देखें जी, बच्चा जो है उसकी हालत बहुत ख़राब है, पानी निकाला जा रहा है उसके अंदर से।